हेलो बच्चों। तो आज हम सीखेंगे रंग बिरंगे पक्षियों के नाम हिंदी और इंग्लिश में। बच्चों यह देखो, ये है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर एक सौम्य और सुंदर पक्षी है जो दुनिया के लगभग हर कोने में पाया जाता है। बच्चों ये देखो, ये है नाइटिंगेल। नाइटिंगेल को हिंदी में बुलबुल कहते हैं। ये अपनी मधुर और तेज आवाज के लिए जानी जाती है जो दूर दूर तक सुनाई देती है। बच्चों ये देखो, ये है डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। बतख की गर्दन छोटी और पैर भी छोटे होते हैं। बतख क्वैक क्वैक की आवाज निकालती है। बच्चों यह देखो, यह है रॉबिन। रॉबिन को हिंदी में रॉबिन ही कहते हैं। यह छोटी चिड़िया होती है जिसकी छाती लाल रंग की होती है। बच्चों ये देखो, ये है पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। ये अपने खूबसूरत रंग बिरंगे पंखों के लिए जाना जाता है। यह देखो बच्चों, यह है हमिंगबर्ड। हमिंगबर्ड को हिंदी में हमिंगबर्ड ही कहते हैं। यह दुनिया की सबसे छोटी चिड़िया है जो फूलों का रस चूसती है। बच्चों यह देखो, यह है मैना। मैना को हिंदी में मैना कहते हैं। इनका रंग आमतौर पर भूरा या स्लेटी होता है और इनके पैर और चोंच अक्सर पीले रंग के होते हैं। बच्चों यह देखो, यह है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता हमारी बातें दोहरा सकता है। यह हरे रंग का होता है और इसकी चोंच लाल होती है। बच्चों यह देखो, ये है डव। डव को हिंदी में फाख्ता कहते हैं। फाख्ता एक शांत स्वभाव वाला और शांतिपूर्ण पक्षी है। ये पक्षी झुंड में रहना पसंद करते हैं और अक्सर एक साथ भोजन करते हैं। बच्चों ये देखो, ये है स्पैरो। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। गौरैया एक छोटा और फुर्तीला पक्षी है जो दुनिया के कई हिस्सों में पाया जाता है। इसका रंग हल्का भूरा और काला होता है जिसकी पीठ पर काली धारियां होती हैं। बच्चों ये देखो, ये है फैल्कन। फैल्कन को हिंदी में बाज कहते हैं। इसकी दृष्टि बहुत तेज होती है जिससे ये मीलों दूर से भी शिकार देख सकता है। बच्चों यह देखो, यह है एल्बाट्रॉस। एल्बाट्रॉस को हिंदी में एल्बाट्रॉस ही कहते हैं। यह बहुत बड़ा समुद्री पक्षी है जो समुद्र के ऊपर लंबी दूरी तक उड़ता है। बच्चों यह देखो, यह है पेंगुइन। पेंगुइन को हिंदी में पेंगुइन ही कहते हैं। यह ठंडी जगहों पर रहता है, उड़ नहीं सकता लेकिन पानी में तैरता है। बच्चों ये देखो, यह है क्रेन। क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। यह लंबा पक्षी होता है जिसकी टांगे और गर्दन दोनों लंबी होती हैं। यह पक्षी शांत और वफादार होता है जो एक ही क्षेत्र में रहना पसंद करता है। बच्चों ये देखो, यह है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। यह दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता लेकिन बहुत तेज दौड़ता है। बच्चों ये देखो, ये है क्रो। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। ये काले रंग का होता है और काम करता है। ये बहुत चालाक होता है। बच्चों ये देखो, ये है वल्चर। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। ये बड़ा पक्षी है जो बहुत ऊंचाई पर उड़ता है और मरे हुए जानवरों को खाता है। गिद्ध अपने लंबे चौड़े पंखों की मदद से घंटों तक हवा में उड़ सकते हैं। बच्चों ये देखो, ये है स्वान। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। ये सुंदर सफेद रंग का पक्षी है जिसकी गर्दन लंबी होती है। हंस को प्यार, पवित्रता और बुद्धिमत्ता का प्रतीक माना जाता है। बच्चों ये देखो, ये है कुकू। कोयल को हिंदी में कोयल ही कहते हैं। ये काले रंग की होती है और बहुत मीठा गाना गाती है। इसका मुख्य भोजन फल और छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं। तो बच्चों ये थे कुछ बर्ड्स यानी पक्षियों के नाम। पक्षियों की दुनिया बहुत सुंदर और रंग बिरंगी है ना।
आप सबको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक और मज़ेदार वीडियो में इसी उम्मीद के साथ। बाय बाय बच्चों।